हेलो दोस्तों। हमें पता है Xiaomi लेटेस्ट फ़ोन लेके आता है, हर बार कुछ ना कुछ नया होता है Xiaomi के फ़ोन्स में। और ये फ़ोन्स बहुत ही कम प्राइस में होते हैं। तो ऐसे ही कम प्राइस में एक नया फ़ोन लॉन्च किया है Xiaomi ने, जो 2-3 दिन पहले लॉन्च हुआ है। 12 मार्च को ये फ़ोन लॉन्च हुआ है। इसका नाम है Redmi Note 9 Pro। Note 9 Pro की बहुत बेहतरीन फीचर्स है। इसके फैंस ने भी बहुत लाइक किया है इस फ़ोन को। तो जानते हैं इस फ़ोन के कौन कौन से फीचर्स हैं जो इसमें आपको मिलेगा अपडेटेड देखने को, और नया कुछ है कि नहीं इस फ़ोन में, वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो बढ़ते हैं वीडियो की ओर। तो सबसे पहले फ़ोन में हम लोग क्या देखते हैं, हम लोग देखते हैं प्रोसेसर। तो इस फ़ोन में Redmi Note 9 Pro में आपको प्रोसेसर मिलने वाला है स्नैपड्रैगन 730 का प्रोसेसर। 730 जो अभी लेटेस्ट ट्रेंडिंग मार्केट में चल रहा है ये प्रोसेसर बहुत ही बढ़िया है। उसके बाद प्रोसेसर के साथ साथ आपको एंड्रॉयड वर्जन में मिलेगा, आपको लेटेस्ट एंड्रॉयड वर्जन का सपोर्ट जो कि है एंड्रॉयड 10 बहुत खास एंड्रॉयड है। डार्क मोड भी इस एंड्रॉयड वर्जन में एक नॉर्मल मोड की तरह है। तो बेसिकली इंटरनल्स और रैम की बात करें तो ये फ़ोन दो स्पेसिफिकेशन में अवेलेबल होगा, जो कि है 4 GB और 64 इंटरनल के साथ। जो 4 GB और 64 इंटरनल का कॉम्बिनेशन है, ये फ़ोन आएगा आपको 12,999 में। मतलब ये बहुत अच्छा प्राइस है। उसके सेकंड जो आने वाला है इसकी स्पेसिफिकेशन, वो है 6 GB रैम और 128 इंटरनल के साथ। ये जो फ़ोन होगा 6 GB रैम और 128 इंटरनल के साथ, इसकी प्राइस होगी 15,999 मतलब 16,000 रुपये। उसके बाद अगले बात करते हैं इसके बैटरी बैकअप की। तो आपको इसमें सबसे ज़्यादा बैटरी बैकअप मिल रहा है, मतलब रेडमी ने बहुत कम फोन्स में इतना हाई कैपेसिटी का बैटरी बैकअप दिया है, जो कि है 5020 mAh। बहुत कम फोन्स में अवेलेबल है, जो आपको इस फोन में अवेलेबल होगा। अब चार्जिंग की बात करें तो ये फास्ट चार्जिंग के साथ आएगा। 18 वाट का फास्ट चार्जिंग आपको मिलेगा। 18 वाट फास्ट चार्जिंग मतलब आपको आपका फ़ोन चार्ज हो जाएगा 45 to 50 मिनट्स में फुल चार्ज। उसके बाद अगला बात करते हैं इसके डिस्प्ले की। तो डिस्प्ले में आपको मिलेगा 6.67 इंच का डिस्प्ले, मतलब डिस्प्ले क्वालिटी के मामले में बहुत अच्छा है ये फ़ोन। डिस्प्ले की बात करें तो अब डिस्प्ले में आपको मिलेगा इसमें गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन, मतलब आपको फ्रंट फ़ोन में भी गोरिल्ला ग्लास होगा और बैक में भी गोरिल्ला ग्लास होगा। मतलब दोनों साइड आपको मिलेगा फुल प्रोटेक्शन का सपोर्ट। अब आगे बढ़ते हैं इसके फिंगरप्रिंट सेंसर के बारे में। तो इसमें एक यूनिक बात है फिंगरप्रिंट को लेके, इसमें आपको ना ही इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मिलेगा और ना ही पीछे आपको फिंगरप्रिंट देखने को मिलेगा। इसमें आपको मिलेगा पावर बटन फिंगरप्रिंट। मीन्स पावर बटन में ही होगा आपका फिंगरप्रिंट। मतलब लेफ्ट हैंडर्स के लिए ये थोड़ा मुश्किल बात है, लेकिन राइट हैंडर्स के लिए बहुत ही कंफर्टेबल फोन होगा, क्योंकि आपको मिलेगा पावर बटन में फिंगरप्रिंट। अब सबसे अहम हिस्सा जो कि है कैमरा। तो आजकल फ़ोन में सबसे ज़्यादा वैल्यू रखता है कैमरा। कैमरा अच्छा हो तो फ़ोन भी अच्छा होता है, ऐसा सब सोचते हैं। तो इस फ़ोन में आपको कैमरा भी बहुत बेहतरीन मिलेगा, जो कि है क्वाड कैमरा। आपको रियर में क्वाड कैमरा मिलेगा। पहला कैमरा है 48 मेगापिक्सल के साथ, जिसका अपार्चर है 1.29 अपार्चर, जो बहुत शानदार है 4K वीडियो शूट्स के लिए। मतलब वीडियो बनाने का आपको शौक है या फोटो लेने का, तो ये बहुत शानदार फोटोज और वीडियोस लेगा। 4K रिकॉर्डिंग के साथ मिलेगा आपको ये बैक कैमरा। उसके दूसरा जो तीन आपके जो और कैमरास है बैक में, वो मिलेगा 8 मेगापिक्सल, 5 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल। मतलब वाइड एंगल कैमरा मिलेगा आपको। 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल फोटोज ले सकते हैं। मीन्स आप अगर कैमरे से फोटो ले रहे हैं, सपोज आपको लग रहा है कि भाई नहीं मेरा स्पेस बहुत कम कवर कर रहा है, तो आप वाइड मोड इसका एक्टिवेट ऑन कीजिएगा, तो एक वाइड एंगल फोटो लेगा उसी कैमरे से। आपका वो बड़ा स्क्रीन बड़ा पार्ट शूट हो सकता है एकदम इजी वे में। उसके बात करते हैं फ्रंट कैमरा की। तो फ्रंट कैमरा में आपको मिलेगा ड्रॉप वाटर ड्रॉप फ्रंट कैमरा आपको इस फोन में देखने को मिलेगा, जो कि होगा 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। तो ये भी बहुत शानदार है। सबसे बढ़िया बात इस फोन की ये है कि ये फोन टिकटॉकर्स या यूट्यूबर्स के लिए बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस फोन में आपको मिलेगा इलेक्ट्रॉनिक स्टेबलाइजेशन। मीन्स अगर आपका फोन थोड़ा सा हिल गया और आपको लगता है मेरी वीडियो खराब हो गई, तो इसमें ये बिल्कुल नहीं होने वाला, क्योंकि इसकी अपर्चर क्वालिटी और फोटो स्टेबलाइजेशन और वीडियो स्टेबलाइजेशन देख के इस फोन को बनाया गया है, ताकि टिकटॉकर्स और यूट्यूबर्स जो आप वीडियो बनाने में इंगेजिंग है, जिन्हें वीडियो बनाना बहुत पसंद है, तो ये फ़ोन बहुत ही बढ़िया होने वाला है उन लोगों के लिए। तो इस फ़ोन को ज़रूर जाके देखें। इसके एमआई के साइट्स पे या अमेजोन पे या फ्लिपकार्ट पे ये 12 मार्च को लॉन्च हो चुका है ऑलरेडी। थोड़ा लेट वीडियो आया, तो इसके लिए माफ़ कीजिएगा। अगला वीडियो मैं कोशिश करूँगा जल्द से जल्द आए। तो इस फ़ोन में ये सारी स्पेसिफिकेशन है। इसका एक और वर्जन लॉन्च होने वाला है कुछ दिन बाद, जो है Redmi Note 9 Pro Max। तो इसमें क्या होगा, इसमें आपको एक नया चीज़ देखने मिलेगा। इसमें आपको चार्जिंग मिलेगी 33 वाट की फास्ट चार्जिंग मिलेगी, और बाकी सब अप्रॉक्स इसमें सेम ही होगा स्पेसिफिकेशन। तो मैं अगले वीडियो में इसके Redmi Note 9 Pro Max की भी स्पेसिफिकेशन बताऊंगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। सो कीप वॉचिंग, कीप स्माइलिंग फास्टर।